अब आप सेल्फ ट्रेन हुए जॉब पे, जॉब पे क्योंकि उस टाइम पे तो इंस्टीट्यूशन कोई था ही नहीं, कुछ नहीं था। अभी आज भी नहीं है, अभी तक नहीं है कि कोई आपको फोली सिखाएगा। आपको एक फोली आर्टिस्ट के साथ असिस्ट करके ही सीखने मिलेगा। बट पता नहीं उस टाइम पे कैसे प्रोसेसिंग वगैरह क्या, तो कुछ था ही नहीं, तो ये कैसे इतने कमाल के साउंड उस टाइम पे क्रिएट हुए। मतलब आज भी हम लोग सुनते हैं तो ऐसा लगता है यार ये कैसे किया। लाइव देखा है आपको परफॉर्म करते हुए, और वो मोमेंट था कि मैंने डिसाइड किया कि मैं ये आर्ट करूंगा। तो मैंने ये आर्ट सीखा ही आपकी वजह से कि आपको देख के मैं बोला यार ये आर्ट मुझे करना है।